बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद मुदस्सर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ट्रैक्टर सेल पॉइंट। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और साथ ही मौजूदा बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशंस पर सेट कर दें। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूं AlGhazi ट्रैक्टर फॉर सेल। जी हां दोस्तों, AlGhazi ट्रैक्टर 65 हॉर्स पावर विद पावर स्टीयरिंग ट्रैक्टर बराए फ़रोख्त है। अगर कोई भाई ये ट्रैक्टर खरीदना चाहता है तो आप वीडियो कंप्लीट एंड तक देखें। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि एंड तक वीडियो में मैं ट्रैक्टर की पूरी डिटेल्स बताने वाला हूँ। दोस्तों, आप ट्रैक्टर का इंजन चेक कर सकते हैं, ट्रैक्टर के शो का रंग चेक कर सकते हैं, ट्रैक्टर के टायर चेक कर सकते हैं। 2015 मॉडल ट्रैक्टर बहुत ही अच्छी कंडीशन में। अगर कोई भाई ये ट्रैक्टर ख़रीदना चाहता है तो इस ट्रैक्टर के मालिक का नंबर और इस ट्रैक्टर की पूरी डिटेल्स मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दी हैं। आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करें और ट्रैक्टर की पूरी डिटेल्स देख लें। दोस्तों, अगर ट्रैक्टर की डिमांड के बारे में बात की जाए तो 8 लाख रुपए। जी हाँ दोस्तों, 8 लाख रुपए ट्रैक्टर की डिमांड बताई जा रही है। अगर कोई भी भाई ये ट्रैक्टर खरीदना चाहता है तो सिंपली आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करके ट्रैक्टर की पूरी डिटेल्स और ट्रैक्टर के मालिक का कॉन्टैक्ट नंबर भी देख सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, नीचे अच्छा सा कमेंट करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।